असम फ्लड रिलीफ के लिए पहुंचे हुसैन मंसूरी। पिछले कई दिनों से बारिश और बाढ़ की वजह से असम में हजारों लोग मुश्किल में थे। उनकी मदद के लिए हुसैन मंसूरी मुंबई से सीधे असम पहुंचे। अपनी जान की परवाह किए बिना वो लोगों के बीच जाकर उन तक जरूरी खाना, पानी और रिलीफ पहुंचा रहे हैं। सिर्फ मदद ही नहीं, उन्हें तसल्ली और हौसला भी दे रहे हैं। ये है हुसैन मंसूरी। इंडिया में कहीं भी कोई भी बड़ा डिजास्टर हो, मदद के लिए सबसे पहले पहुंचने की कोशिश करते हैं। यह है उनका दिल और यह है असली इंसानियत। दिल से दुआ है आपको हुसैन मंसूरी सर। फिर मिलेंगे।